यह सभी भेड़ अपनी खाल उतारकर मशीन में डालते हैं तो आर्मी का कपड़ा तैयार होता है। क्या सोच है रे तेरी। मच्छर अपने डंक में धागा फंसाकर इसका बटन लगाता है। रोम रोम भाइयों। इंसान फाइटर प्लेन से जानवर पर हमला करने वाले हैं। जानवरों को रेडियो से ये खबर पता चलती है। सूअर सभी जानवरों को इकट्ठा करता है। कल 9:30 बजे यहाँ पे पहुँच जाना। और जानवर जंग की तैयारी करने लगते हैं। सिस्टम पार देंगे। यह दोनों छछूंदर लकड़ी काटते हैं। ये मधुमक्खी भी बहुत टैलेंटेड है दोस्तों। इल्ली से टायर बनाती है। देखिए दुर्राटे काट रही हो। और लड़की को खींच कर ले जाती है। खटमल का पूरा परिवार लकड़ी को काटता है। बिल्ला मुर्गी को लेकर आता है और लाइट बंद चालू करता है, जिससे मुर्गा कंफ्यूज होकर ढेर सारे अंडे दे डालता है। आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा।